બીઆઈએસ ગાંધીધામ શાખા કચેરીએ ગાંધીધામ ખાતે હોટેલ અંબર સરોવર પોર્ટિકોમાં મીડિયા કનેક્ટ કાર્યક્રમ યોજ્યો હતો આ ઇવેન્ટનો હેતુ બીઆઈએસ પ્રવૃત્તિઓ ભૂમિકાઓ અને જવાબદારીઓ તેમજ પ્રોડેક્ટ માટે આઈએસઆઈ ચિહ્ન ઇલેક્ટ્રોનિક સામાન માટે સીઆરએસ ચિહ્ન અને સોના અને ચાંદીના ઘરેણા માટે હોલમાર્ક સહિત વિવિધ પ્રમાણ મહત્વપૂર્ણ છે તેના વિશે જાણકારી આપવાનું હતું આ કાર્યક્રમમાં બીઆઈએસના મુખ્ય વક્તાઓ તરીકે અભિષેક વૈજ્ઞાનિક સી અને પ્રહલાદ પટેલ સ્ટાન્ડર્ડ પ્રમોશન ઓફિસરે પ્રેઝન્ટેશનના માધ્યમથી કોઈપણ પ્રોડક્ટની ગુણવત્તા અને ગ્રાહકોની સલામતી સુનિશ્ચિત કરવામાં બીઆઈએસ કેવી રીતે ભાગ ભજવે છે તેની જાણકારી આપી હતી આ કાર્યક્રમમાં જિલ્લા માહિતી કચેરી ભુજ કચ્છના નાયબ માહિતી નિયામક ઘનશ્યામ પેડવા મુખ્ય અતિથિ તરીકે ઉપસ્થિત રહ્યા હતા ઉચ્ચ ગુણવત્તાના પ્રોડેક્ટ અંગે ભારતીય માનક બ્યુરોના વિવિધ સ્ટાન્ડર્ડ અંગે લોકોમાં જનજાગૃતિ લાવવા માટે મીડિયા ખૂબ જ મહત્વપૂર્ણ ભાગીદારી ભજવી શકે તેમ શ્રી પેડવાએ જણાવ્યું હતું આ કાર્યક્રમમાં મીડિયા પ્રતિનિધિઓએ ચર્ચામાં સક્રિયપણે ભાગ લીધો હતો

और आज का ये जो प्रोग्राम था ये मीडिया कनेक्ट प्रोग्राम इसलिए कहा हमने ये नॉर्मली किस लिए था कि बी को ज़्यादातर लोग जानते हैं आई एस आई मार्क को ज़्यादातर लोग जानते हैं बट कई लोग ऐसा है कि कई चीज़ें हम निकालते हैं नॉर्मल कंज्यूमर्स के लिए बट वो लोग यूज़ नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है और इंफॉर्मेशन नहीं है उसकी दिक्कत में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो लोगों तक पहुँच नहीं पाती हैं जैसे कि मैं बी एस केयर ऐप के बारे में भी आज हमने बताया कि बी एस केयर ऐप कैसे यूज करना है तो एक जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है हमने सोचा कि उसको एक बार टारगेट करते हैं कि हाँ यहां से चीजें आगे बढ़ सकती हैं क्योंकि कोई भी गाइडलाइन अगर गवर्नमेंट निकालती है अगर वो लोगों तक ना पहुंचे तो उसका फायदा कुछ नहीं है तो इसीलिए हमने जितने भी यहाँ पे गांधीधाम और अंजार के लोग हैं हमारे मीडिया वाले लोग हैं उनको हमने आज बुलाया उनको बी की गतिविधियों के बारे में समझाया और कहा कि ये आप जनरल कंज्यूमर तक ले जाए इस चीज को कि और लोग इसको जान सके समझ सके कि बी है क्या ऐसा मार्ग कैसे काम करता है तो इसलिए प्रोग्राम आज रखा गया था सर ये जो मार्क्स वो मतलब कितने देखिये हाँ यस देखिए इसमें क्या है एक होता है हमारा आईसआई मार्क जो हमारे प्रोडक्ट्स के ऊपर होते हैं जो स्टैंडर्ड के हिसाब से दिए जाते हैं दूसरा है है हमारा वाला वाला जो ट्रायंगल मार्क होता है, वो हमारे जो गोल्ड हैं उनके प्रीसियस मेटल्स के दिए जाते हैं तीसरा हमारा सीआरएस वाला मार्क है जो हमारा है कि इलेक्ट्रॉनिक जो गुड्स हैं उनके ऊपर दिए जाते हैं एक हमारा चौथा मार्क है जो इको मार्क है कोई भी प्रोडक्ट अगर मैन्युफैक्चर हो रहा है वो एनवायरमेंटल सेफ्टी को ध्यान रख के हो रहा है कि नहीं उस चीज को ध्यान रखते हुए वो मार्क्स हम दिए जाते हैं कुल मिला के चार मार्क्स होते हैं अभी ठीक थैंक यू